السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ ایک دفعہ درود شریف پڑھ لیجیے۔ دعا مانگی۔ اللہم کما حسنت خلقی فحسن خلقی۔ دوسری دعا بھی، واہدنی لأحسن الاخلاق لا یهدی لأحسنها الا انت واصرف عنی سیئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت لا يصرف عني سيئها إلا أنت۔ آج کا ہم نیا باب شروع کرتے ہیں، الحیاء، شرم و حیا، موڈسٹی۔ حیا کا لفظ ح یا یا سے ہے، حیا کا مطلب ہوتا ہے زندہ ہونا، تو حیا لفظ حیات سے ہے، زندگی سے ہے۔ حیا مقصورہ بھی لکھا جاتا ہے اور ممدودہ بھی، یعنی حمزہ کے بغیر صرف الف کے ساتھ بھی۔ تو حیا کا لفظ عربی زبان میں بارش، تر و تازگی اور نباتات کے لیے آتا ہے، بارش، تر و تازگی اور نباتات کے لیے۔ بارش سے موسم خوشگوار ہوتا ہے، تر و تازگی ہوتی ہے، اور اسی طرح جب ہر طرف سبزہ ہوتا ہے، نباتات ہوتی ہیں، تو اس وقت بھی ایک بہار کی کیفیت اور ایک خوشگوار کیفیت پیدا ہوتی ہے۔ یہی لفظ پر آگے چل کر شرم و حیا کے لیے استعمال ہونے لگا۔ تو اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ لفظ حیا ہے کہاں سے اور حیا لاتا کیا ہے انسان کی زندگی میں۔ خوشگواری، تر و تازگی، تعلقات کی بھلائی، خوبی، اور یہ ایک حقیقت ہے کہ دل کی زندگی بھی حیا کے ساتھ ہے۔ اگر حیا نہ ہو تو دل مردہ ہوتا ہے۔ حیا گویا دل کا جاگنا ہے، زندہ ہونا ہے، یعنی یہ زندگی کس کی زندگی ہے؟ دراصل دل کی زندگی ہے، اور دل میں ایک ایسی کیفیت کا پیدا ہونا جس کو انقباض کہا جاتا ہے، یعنی ایک اندر جھجک اور اپنے اندر ہی ضمیر کا جاگنا اور احساس کی شدت کا نام ہے، جو انسان کو برائی سے روک دے، جو اللہ تعالی کے جاننے کے بارے میں کہ اللہ سب جانتا ہے اس کا پورا یقین رکھے، یعنی جو اللہ کے علم کا احساس رکھے یا اللہ کے علم کے احساس پر مبنی ہو، جیسے کہ سورۃ العلق آیت 14 میں آتا ہے، الم یعلم بان اللہ یرا، کیا وہ نہیں جانتا کہ اللہ دیکھتا ہے، اور یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور، وہ جانتا ہے نگاہوں کی خیانت کو اور جو دلوں میں پوشیدہ ہے، جو دل چھپائے ہوئے ہیں۔ تو گویا حیا دل کی زندگی ہے، دل کا وہ احساس ہے جو انسان کو ہمیشہ چکنہ رکھتا ہے، جو انسان کے لیے برائی سے ایک روک بن جاتا ہے۔ اب دیکھیے کہ اگر کوئی شخص مردہ ہو تو اس کو نہیں پتا کہ اس کے آس پاس کیا ہو رہا ہے، اسی طرح اگر کوئی شخص سو رہا ہو تو اس کو کوئی احساس نہیں ہوتا کہ اچھا ہو رہا ہے یا برا ہو رہا ہے، کون کیا کر رہا ہے، سوتے ہوئے انسان کو نہیں پتا ہوتا۔ بالکل اسی طرح اگر انسان کا دل مردہ ہو، دل سویا ہوا ہو، تو دل یا انسان اپنی غلطیوں کو نہیں دیکھ سکتا، اپنی خرابیوں کو
नहीं जान सकता और अच्छे बुरे की तमीज नहीं कर सकता और बुराई पर खुद को नहीं रोक सकता। तो हया एक तरह से बाखबर होने का नाम भी है। उम्मुल मोमिनीन फरमाती हैं, रअसु मकारिमिल अखलाक अल हयाउ, अच्छे अखलाक का रअस यानी ऊपर का हिस्सा, टॉप का हिस्सा हया है। गोया अगर हया है इंसान के अंदर, अंदर का एक एहसास जागता है जो उसे अच्छे और बुरे में फर्क सुझाता है, तो ही इंसान के अंदर हकीकी मानों में अच्छा अखलाक पैदा हो सकता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है, बुखारी की रिवायत है, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशद्दु हयाअन मिन अल अज़रा फी खिद्रहा फइज़ा रअ शैअन यकरहुहु अरफनाहु फी वजहिही। कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमारी दोशीजा जो अपने पर्दे में होती है उससे भी बढ़कर बाहया थे। जब आप किसी नापसंदीदा चीज को देखते तो हम आपके चेहरे से अंदाजा कर लेते हैं। तो इससे क्या पता चलता है कि हया एक पसंदीदा चीज है और जितनी ज्यादा किसी के अंदर हया है उतना ही ईमान है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल हया वल अय्यु शुअबतान मिन शुअबिल ईमान वल बदा वल बयान शुअबतान मिन शुअबिन निफाक। तिर्मिजी की रिवायत है, अल हया हया जो कि बुनियादी तौर पर एक अंदर की कैफियत है, अंदर की पकड़ है, खुद को खुद परखने और खुद को खुद जांचने की कैफियत का नाम है। वल अय्यु और बोलने से आजिज होना, गुफ्तगु में आजजी, ईमान की शाखों में से दो शाखें हैं। वल बदाउ और बदकलामी, उजड़पन, वल बयानु और बातूनी होना, शोबतानी दो शोबे हैं, मिन शोबिन निफाक मुनाफकत के शोबों में से या मुनाफकत में से। फर्क क्या है, वजह क्या है? वजह यह है कि जब इंसान अल्लाह ताला को पहचान लेता है, जब इंसान के अंदर अल्लाह की अजमत आ जाती है, अल्लाह की बड़ाई दिल में समा जाती है, तो फिर इंसान की कैफियत क्या होती है कि वो हर हर चीज में मोहतात हो जाता है। क्योंकि दिल जागता है ना, किसी लम्हे इंसान अपने आप को माफ नहीं करता। अल्लाह की अजमत और हया का बाहम क्या ताल्लुक है? जब इंसान अल्लाह ताला को बड़ा मान लेता है तो फिर लाजमन उस इंसान को अपना आप छोटा नजर आता है और वो अपनी गलतियों और कोताहियों पर शर्मिंदा होता है, अकड़ता नहीं है। जब कोई शख्स अल्लाह का एहसान पहचानने लगता है कि मेरे मालिक के मुझ पर कितने एहसान हैं, पूरी नेमतों के ऊपर उसकी नजर होती है, हर तरफ जिधर भी नजर उठाता है उसको अपने रब की रहमतें और नेमतें नजर आती हैं, और उसके मुकाबले में जब वो अपने आप को देखता है तो शर्म से पानी पानी होता है। इसी कैफियत का नाम हया है। इसके बगैर, अल्लाह की मारिफत के बगैर, अल्लाह की नेमतों और उसके एहसानात की पहचान के बगैर, हकीकी मानों में इंसान के अंदर हया पैदा हो ही नहीं सकती। मसलन आप देखिए कि आप इंसानों में से किससे हया करते हैं, किससे शर्म आती है आपको? जिसका आप पर कुछ एहसान हो, जिसने आपके साथ अच्छा किया हो और फिर किसी वक्त आप जवाब में उसके साथ बुरा कर जाएं, तो उसके बाद क्या कैफियत आती है, क्या एहसास होता है इंसान का? शर्मिंदगी, शर्मिंदगी, यही शर्मिंदगी, यही एहसास नदामत हया को जन्म देता है कि उस रब ने मेरे साथ क्या किया और मैं क्या कर रहा हूं। जब इंसान का दिल जागता है तो ही उसको ये फर्क नजर आता है, ये फर्क नजर आने लगता है। मुर्दा दिल को ये फर्क नजर नहीं आता। जब भी इंसान फिर तन्हाई में बैठ के रोता है कि या रब तू इतना अजीम और मेरे करतूत कैसे, अब मैं कहां कहां तेरी नाफरमानियां करता हूं, कहां कहां मैंने तुझसे हया नहीं की। क्योंकि जब इंसान अल्लाह से हया नहीं करता तो फिर हर बुराई कर सकता है।
इसीलिए हदीस में आता ना, इदा लम तस्तहिय फस्ना मा शिता, जब तुम में हया नहीं तो फिर जो चाहो करो, फिर तुम सब कुछ कर सकते हो, फिर इंसान किसी हद पे रुकता नहीं। लेकिन हया की कैफियत एक ऐसी कैफियत है, अंदर का एक इनकबाज और अंदर का एहसास, एहसास नदामत इंसान को रुलाता भी है और इंसान को गलतियों से बचाता भी है, मोहताज जिंदगी बसर कराता है, यहीं से फिर तकवा जन्म लेता है, यहीं इंसान को फिर अपने कसूर नजर आते हैं, यहीं से तकबर का खात्मा होता है, और जब तकबर खत्म होता है तो फिर बहुत सी खराबियां और बहुत सी बुराइयां आहिस्ता आहिस्ता खुद खत्म होने लगती हैं। तो इसलिए दिल का जिंदा होना और हया का होना जिंदगी है, हकीकी जिंदगी है, असल जिंदगी है। इसीलिए इसको ईमान का साथी करार दिया गया है कि हया और ईमान क्या है, साथ साथ है। अगर हया उठ गई तो ईमान भी उठ गया। लेकिन आमतौर पर हम इसका माना नहीं समझते कि कैसे हया उठे तो ईमान जाता और ईमान जाए तो हया जाता है। यानी जब हमारा दिल नहीं जागता, जब हमें अपनी कोताहियां नजर नहीं आती, हमें शर्मिंदगी नहीं होती अपनी गलतियों पर, तो इसके बरक्स क्या होता है, ढीठपन, गुनाहों पे जुर्रत, अक्खड़पन, परवाह ना करना, किसी गलती पे कोई शर्मिंदा ना होना, शर्मसार ना होना, ऐसा ही तो होता है ना। लेकिन जब दिल जागता होता है तो फिर इंसान को अच्छा बुरा नजर आता है, जैसे जागते इंसान को हर आवाज सुनाई देती है, हल्की आवाज भी सुनाई देती है और जोर की आवाज भी सुनाई देती है। जागते इंसान को, अलर्ट इंसान को छोटा सा दाग भी नजर आता है और बड़ा भी नजर आता है, फिर खूब पहचान होती। लेकिन जो थका हुआ हो इंसान, जो नींद के गलबे में हो, जो मरने के किनारे पहुंचा हुआ नजा के आलम में हो, उसके सामने को रो रहा हो, चीख रहा हो, तो उसको परवाह नहीं होती, वो नहीं सोच सकता उनके बारे में। कभी आपने देखा होगा कि जब आप खुद बहुत थके हुए हो तो आपको परवाह नहीं होती क्योंकि लड़ रहा है, क्योंकि क्या कर रहा है और क्या नहीं कर रहा है, आप सोचते हैं जो मर्जी जिसका जी चाहे करे। लेकिन आप जब बिल्कुल फ्रेश होते हैं, आपका जहन तरोताजा होता है, तो आपको छोटी छोटी चीजें नजर आने लगती। मसलन अगर आप सुबह सवेरे सफाई शुरू करें तो सफाई कैसी होती है, और अगर आप रात सोने से पहले आप सफाई कर रहे हो तो कैसे करते हैं, फर्क है ना। बिल्कुल इसी तरह जब इंसान अपनी ईमानी मारफत की कैफियत में होता है तो छोटी छोटी गलती सख्त चुभती नजर आती है, शर्मिंदगी होती है, माफी मांगता है इंसान, उसे छोड़ने के तरीके सोचता है। और जब इंसान बेहिस होता है, गाफिल होता है, तो बड़ी बड़ी खताएं उसको कुछ भी नजर नहीं आती। हया पैदा कैसे होता है? बाज हुकमा का कौल है कि अहयुल हया बिमुजालसति मन युस्तहया मिन, हया को जिंदा करो यानी हया पैदा करो कैसे, उन लोगों की मजलिस सोहबत से कि जिनसे हया किया जाता है। यानी जब तुम ऐसे लोगों के बीच में हो कि जिनसे तुम्हें हया आती है, तो उनकी मजलिस में बार बार बैठने से तुम्हारे अंदर भी वो हया पैदा हो जाएगी। यानी हया की कैफियत जो है वो इंसान के अंदर सिर्फ इल्म से नहीं आती, सोहबत साले से आती है, सोहबत साले, क्योंकि इंसान उनके रवैये और उनके अमल से बहुत कुछ सीखता है। उनके रवैये को देखकर फिर अपनी गलतियां नजर आती हैं, अपनी गुफ्तगू का अंदाज, अपने मामलात। अच्छी सोहबत और अच्छे लोगों की मजलिस इंसान के अंदर अच्छाइयां पैदा करती है, क्योंकि बहुत कुछ इंसान खामोशी से सीख रहा होता है, बगैर किसी बात के। तो खुलासा यह है कि हया जिंदगी की अलामत है, हया ईमान की अलामत है, हया अल्लाह की मारिफत की अलामत है, वो मारिफत जो इंसान के एहसास से जवाबदेही और जिम्मेदारी को उजागर करती है, इंसान के अंदर ये एहसास पैदा करती है कि वो इस दुनिया में जिम्मेदार है, वो मारिफत जो इंसान के अंदर एक संजीदगी पैदा करती है, इंसान के अंदर गहराई पैदा करती है और इंसान को गौर व फिक्र करना सिखाती है। बाहया होना, हयादार होना एक पूरा कल्चर है,
एक लाइफस्टाइल है, इंसान के पूरे तरीके जिंदगी को बदल डालता है। इस मुख्तसर सी तमहीद के बाद हम हदीस की तरफ आते हैं। अन अनस قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان لكل دين خلقا وخلق الاسلام الحياء رواه ابن ماجه كتاب الزهد। سيدنا انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک ہر دین کی ایک خصلت ہوتی ہے, ایک خلق ہے, ایک عادت ہے, ایک پہچان ہے, اور اسلام کی خصلت, اسلام کی کوالٹی حیا ہے۔ عن انس قال حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان بے شک لکل دین ہر دین کے لیے خلقن ایک عادت ہے, خصلت ہے, کوالٹی ہے, وخلق الاسلامی اور اسلام کی کوالٹی یا پہچان یا خصلت الحیاء حیا ہے۔ تو گویا حیا اسلام کی پہچان ہے, مسلمان اپنی ظاہری پہچان کے اعتبار سے باحیا ہوتا ہے۔ اس حدیث کو حضرت انس بن مالک نے روایت کیا ہے۔ حضرت انس بن مالک کون تھے؟ بہت مشہور شخصیت ہیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ جن کی کنیت ابو حمزہ تھی, لقب خادم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھا, انصار کے معزز ترین خاندان بنو نجار سے تعلق رکھتے تھے, والدہ کا نام ام سلیم تھا, یہ ان کی کنیت تھی, نام سہلہ تھا, جیسے سہیلا لکھتے ہیں نا اسی طرح سہلہ یعنی آسان, ایزی۔ سہلہ بنت ملحان تھا, ان کی دوسری بہن ام حرام بنت ملحان تھی۔ ام سلیم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ آنے سے پہلے اسلام قبول کر لیا تھا, اور ان کے شوہر ان کے اسلام قبول کرنے پر بالکل راضی نہیں تھے۔ شوہر کا نام مالک تھا, بہت سخت ناراض ہوئے, اور ناراض ہو کر گھر چھوڑا, شہر چھوڑا, ملک چھوڑا, شام میں جا بسے اور وہیں فوت ہو گئے, اور پیچھے انس ان کے پاس تھے۔ ذرا سوچیے آپ اس بات کو کہ ایک شوہر اپنی بیوی کو چھوڑ رہا ہے, کس پر؟ اسلام قبول کرنے پر۔ اب وہ گھر چھوڑ کے چلا جاتا ہے, ذرا سوچئے تھوڑی دیر کے لیے, اپنے آپ کو رکھ کے دیکھیے اس جگہ پر۔ ہم میں سے کتنے لوگ ہوں گے جو پھر بھی اسلام پر قائم رہے؟ ہم کہیں گے تم واپس آؤ, میں اسلام بھی چھوڑتی ہوں, تمہاری خاطر سب کرنے کو تیار ہوں, ہم تو اسلام بھی بیچ ڈالیں دنیا کی خاطر۔ بہرحال اللہ تعالیٰ ہر ایک کو اس کی حیثیت کے مطابق ہی آزماتا ہے۔ تو ان خواتین کی بہت بڑی قربانیاں ہیں۔ جب شوہر چلے گئے تو اس کے بعد ابو طلحہ نے ان کو نکاح کا پیغام دیا۔ ابو طلحہ مدینہ کے معزز ترین لوگوں میں اور بہت مالدار لوگوں میں سے تھے, بہت بڑے باغ کے مالک تھے۔ ابو طلحہ مسلمان نہیں تھے۔ انہوں نے ان کو کہا کہ تم اگر اسلام قبول کر لو تو وہ اسلام میرا حق کے مہر ہوگا, میں تم سے کچھ بھی نہیں لوں گی۔ عرب کے معاشرے میں حق کے مہر کو چھوڑ دینا, اور پھر وہ بھی اس مرد سے جو خود بہت مالدار ہے, کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ اس سے آپ ان کے ایمان کا اندازہ کریں۔ یعنی وہ تو کہتی شکر ہے اتنا زبردست انسان, اس نے مجھے پروپوز کیا, اتنے باغوں کا مالک, اتنا مالدار, سب کچھ, بس مسلمان ہے یا نہیں, ٹھیک ہے ہاں کر دو۔ نہیں, شرط رکھی, اور بہت خوبصورت انداز سے, کہ تم ابو طلحہ ایک سمجھدار انسان ہو اور لکڑی اور پتھر کاٹ کے اسے بت بنا کے پوچھتے ہو, اگر تم ان کو چھوڑ دو, مسلمان ہو جاؤ, تو میں شادی کے لیے تیار ہوں۔ بہرحال وہ مسلمان ہو گئے, اور اس طرح ایک خاتون نے ایک بہت زبردست انسان کو مسلمان کیا, اور آپ جانتے ہیں کہ ان کا بہت بڑا باغ تھا جس کو انہوں نے پھر فی سبیل اللہ دیا تھا, تو وہ بھی ظاہر ہے کہ ان کے تعاون سے ہی دیا ہوگا بیوی کے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لاتے ہیں تو انس اس وقت 9-10 سال کی عمر کے تھے, اور حضرت ام سلیم انگلی سے پکڑ کے ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے آتی ہیں اور کہتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میرا یہ بیٹا آپ کی خدمت کرے گا اور یہ لکھنا بھی جانتا ہے, اور اس زمانے میں لکھنا ایک بہت بڑی خوبی شمار ہوتی تھی۔
इससे आप अंदाजा लगाएं कि खुद कितनी समझदार खातून होंगी कि जिन्होंने अपने औलाद की तालीम पर भी तवज्जो दी जबकि आसपास कोई ऐसा नहीं था। बहरहाल हजरत अनस आपके खादिम हुए, फजर की नमाज से पहले आपकी खिदमत में हाजिर होते। आज हम अपने बच्चों को देखें, कोई उठेगा उस वक्त फजर से पहले और वह आपके पास पहुंचते और फिर दोपहर तक साथ रहते, जोर की नमाज के बाद घर जाते, फिर वापस आते, फिर असर के बाद वापस जाते। बहरहाल जिंदगी इसी तरह गुजरती रही। 10 साल जब तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा रहे वो आपकी खिदमत में रहे। सैयदना अनस रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब लोगों से ज्यादा अच्छे अखलाक के मालिक थे। एक दिन आपने मुझे एक काम पर जाने को कहा तो मैंने कहा कि अल्लाह की कसम मैं नहीं जाऊंगा। यानी आपके सामने कह रहे, बच्चे थे ना, अल्लाह की कसम मैं नहीं जाऊंगा। थोड़ी देर के लिए सोचिए अगर हमारा कोई बच्चा हमें कहे। लेकिन मेरे दिल में यही था कि जिस काम के लिए आप हुक्म देते हैं जाऊंगा। ये बच्चों की एक होती है ना, उल्टी बातें करते हैं, जो उन्हें करना होता है वो कहते हैं नहीं करूंगा, हालांकि उन्हें करना होता है। और माओ को समझ आ जाती है कि जब ये ना कर रहे हैं तो उसका मतलब है कि करेंगे। आखिर मैं वहां से निकला, यानी काम के लिए कहा तो मैं निकल गया, काम करने जाने लगा। यहां तक कि मुझे कुछ लड़के बाजार में मिले जो खेल रहे थे और मैं उनको देखने लग गया। काम में देर हो गई, यकायक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पीछे से आकर मेरी गर्दन पकड़ ली। मैंने आपकी तरफ देखा, यानी अचानक पीछे से आकर पकड़ी होगी ना, मैंने देखा आप हंस रहे थे। आपने फरमाया, उनैस, अनस की तस्वीर है, उनैस तू वहां गया जहां मैंने जाने का हुक्म दिया था, तूने वो काम किया, क्योंकि आपको भी पता था ये कह रहा है नहीं करूंगा और ये करेगा, इसीलिए पूछा कि तुमने वो किया। मैंने कहा जी हाँ या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं जाता हूँ, मैं अभी जा रहा हूँ। हजरत अनस ने कहा, अल्लाह की कसम मैंने 9 बरस तक आपकी खिदमत की, मुझे याद नहीं कि किसी काम के लिए जिसको मैंने किया हो तो आपने ये फरमाया कि तूने ऐसा क्यों किया, या किसी काम को जो मैंने ना किया हो आपने फरमाया हो क्यों नहीं किया। इसका ताल्लुक भी हया से है। एक और रिवायत में हजरत अनस कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हथेली से ज्यादा नरम मैंने किसी दीवाजो हरीर को भी महसूस नहीं किया। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हथेली जो थी वो इतनी नरम थी कि जैसे कोई किसी रेशम पे हाथ रख दे, और आपकी खुशबू से ज्यादा मुझे कोई खुशबू अच्छी ना लगी। मैंने 10 साल मुतवातिर आपकी खिदमत की और इस पूरे अरसे में आपने मुझे उफ तक ना कहा। जो काम मैं कर देता उसके मुतल्लिक कभी ये नहीं कहा कि ये क्यों किया, और जो मैं ना करता उसके बारे में कभी ये ना फरमाया कि तूने ये क्यों ना किया। बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है। मैंने कभी नहीं मुझे डांटा। एक मर्तबा आपने उनको किसी काम के लिए भेजा, जब घर पहुंचे हजरत अनस तो कुछ देर हो चुकी थी। माँ ने पूछा कहाँ थे तुम, तो उन्होंने कहा कि मुझे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी काम के लिए भेज दिया था। क्या काम था, नहीं वो उनका राज था, वो मैं नहीं आपको बता सकता। कहने लगी कि देखो अगर आपने मना किया है तो ये बात किसी को भी नहीं बताना। अच्छा हम होते तो क्या कहते, अच्छा मुझे तो बता दो मैं तुम्हारी माँ हूं, बाकी और नहीं किसी को बताना। अब देखिए कि जब हम बच्चों की तरबियत करते हैं तो हमें अपने अमल से सिखाना है। जो बात हम उन्हें कह रहे हैं कि ये नहीं करना, पहले वो खुद पे सब्र और जब्त करके खुद नहीं करना, खुद मिसाल बनना है कि देखो मुझे भी नहीं बताओ और किसी और को नहीं बताना, क्योंकि ये आपका राज है। और हजरत अनस ने वो बात पूरी जिंदगी किसी को नहीं बताई। आपके एक शागिर्द थे, बहुत खास शागिर्द, हजरत साबित, तो एक दफा उनको मुखातिब होकर कहते हैं कि साबित अगर वो हुजूर का राज ना होता और मुझे किसी को बताना होता तो वाहिद तुम थे जिसे मैं बताता, लेकिन चूंकि आपका राज था इसलिए मैं किसी को भी नहीं बताता। किस कदर अमानतदार थे, इसको अमानत कहते हैं। राज है, एक बात है, नहीं बताई, ना माँ को बताई ना अपने खास शागिर्द को बताई। बहरहाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे बहुत ज्यादा खुश होते और इनको उनैस कह के भी पुकारते, अनीस की बजाय उनैस, तस्गीर का सीगा है, और कभी मेरे प्यारे बेटे कह के पुकारते, और एक बार ओ दो कानों वाले कह के पुकारा। यानी मोहब्बत के अंदाज है ना, ओ दो कानों वाले, हर एक के दो कान होते हैं लेकिन
बच्चों को ऐसी बातें अच्छी लगती। बहरहाल हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौर तक मदीना में रहे, फिर हजरत उमर ने इनको और इनके साथ 10 लोग और थे इनकी एक जमात को बसरा भेजा लोगों को तालीम देने के लिए। फिर वहां इन्होंने मुस्तकिल रिहायश इख्तियार कर ली, सारी जिंदगी फिर वहीं पर रहे बसरा में। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे बहुत खुश होते, इनको अक्सर दुआएं देते और एक मरतबा उनको दुआ दी, अल्लाहुम्मा अक्सर मा लहू व वलदहू व अदखिलहुल जन्ना। ए अल्लाह, इसको माल भी ज्यादा देना, औलाद भी ज्यादा देना और इसको जन्नत में दाखिल करना। बहरहाल दुनिया में अल्लाह ने उनको बहुत माल दिया। वफात के वक्त इनके बेटों और पोतों की तादाद 100 थी। जब ये फौत हुए तो 100 बेटे और पोते थे मिलाकर, तो इससे आप अंदाजा लगाएं कि दुआ कैसे पूरी हुई। तो कहा करते थे, आपकी दो दुआएं तो पूरी हो गई, मुझे उम्मीद है कि अल्लाह तीसरी भी पूरी कर देगा, व अदखिलहुल जन्ना। तो ये आपके दिल से वो निकली हुई दुआएं थी जो हजरत अनस को लगी। बहरहाल आप सफर और हजर में आपके साथ रहते हर जगह पर, और बराह रास्त बहुत कुछ सीखने का इत्तेफाक हुआ। और फिर उसके बाद 1000 से ज्यादा अहादीस आपसे रिवायत भी की। सारी जिंदगी तालीम देने का काम किया और उसके साथ साथ बाज जंगों और दीगर कामों पर भी फायज हुए। बहरेन के गवर्नर भी बनाए गए और इसके अलावा भी कुछ और काम इनकी जिंदगी के मिलते हैं। हजरत अनस ये हदीस रिवायत करते हैं और आप अक्सर अहादीस के शुरू में इनका नाम देखेंगे, अनस इब्न मालिक, उस बाप के बेटे जो इस्लाम की वजह से नाराज होकर चला गया, उसे नहीं मालूम कि उसकी औलाद ने कैसा कैसा काम किया। इसको कहते हैं युखरिजुल हय्या मिनल मय्यित, कि जिंदा को मुर्दा से निकालता है। तो अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हु ये रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बताया कि हर दीन का यानी हर रिलीजन का कोई ना कोई एक इम्तियाजी निशान होता है कि जिसकी वजह से वो पहचाना जाता है, और इस्लाम की पहचान किस में है? हया में। और हया अगरचे अंदर की एक कैफियत है लेकिन बराह रास्त इंसान के अमल पर असर अंदाज होती है। इंशाल्लाह जिंदगी रही तो बताऊंगी कि हया का दायरा कार कहां कहां है, किस तरह गुफ्तगू में, लेन देन में, अल्लाह ताला से मामला करने में इंसान के अंदर हया किस तरह काम करता है, यानी हया के मुख्तलिफ समतें क्या हैं। अगली हदीस है, अन अबी हुरैरा अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال الايمان بضع وستون شعبة والحياء شعبة من الايمان رواه البخاري كتاب الايمان। سيدنا ابو هريره رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان کی 60 سے کچھ اوپر شاخیں ہیں اور حیا بھی ایمان کی ایک شاخ ہے۔ الایمان بدع، بدع کا لفظ آتا ہے 3 سے 9 تک کی تعداد کے لیے، یعنی اگر ہم 10 کے اوپر 3 سے زیادہ اور 9 سے کم ہنسہ استعمال کریں تو بعض اوقات ایگزیکٹ فگر بتایا جاتا ہے اور بعض اوقات بدع کا لفظ بتا دیا جاتا ہے۔ تو الایمان بدع و ستون، ستون 60 ستہ سے، شعبتن شعبہ شاخ، والحیاء اور حیاء شعبتن ایک شعبہ ہے، من الایمان ایمان میں سے، یا ایمان ہی کی ایک شاخ ہے۔ تو گویا اس سے پہلی بات تو یہ پتہ چلتی ہے کہ ایمان محض ایک ایبسٹریکٹ چیز نہیں بلکہ اس کا تعلق عمل سے ہے۔ ایمان محض زبانی اقرار کا نام نہیں، ایمان صرف دل کا یقین نہیں بلکہ عمل میں اس کے اظہار کا نام ہے۔ تو ایمان کی 60 سے اوپر شاخیں، یعنی ایمان کا دائرہ کار بہت وسیع ہے، ایمان کی کئی برانچز ہیں، ایمان سے بہت کچھ پھوٹ کے نکلتا ہے اور اس میں سے ایک چیز حیا بھی ہے۔ عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الحیاء من الایمان والایمان فی الجنۃ والبذاء من الجفاء والجفاء فی النار۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حیا ایمان میں سے ہے اور ایمان جنت میں لے جاتا ہے، اور بے حیائی کوڑا کرکٹ ہے
और कूड़ा करकट आग में ले जाता है। अलहया मिन अल ईमान, जिसे कि पिछली हदीस में भी आया कि शोबत मिन अल ईमान, और यहाँ है मिन अल ईमान। वल ईमान फिल जन्ना, और जन्नत में ले जाने वाली चीज ईमान है। वल बजा, और फहश गोई। बजा, फहश गोई या गुफ्तगु में झगड़ा करना, झगड़ालूपन, बातों में एक दूसरे के साथ बदकलामी करना। मिनल जफाई, जफा में से है। ये लफ्ज दो तरह पढ़ा गया है, जुफा भी और जफा भी। अगर जुफा पढ़ा जाए तो आपने ये लफ्ज कुरान पाक में भी पढ़ा है, क्या माना पढ़ा था वहां, झाग और कूड़ा करकट। और अगर इसे जफा पढ़ा जाए तो जफा का माना होता है बदसलूकी, खुरदरापन, एराज करना, बदसलूकी से पेश आना, यानी बदअखलाकी और अक्खड़पन से पेश आना, यानी कोई शख्स आराम से बात करे तो जवाबन उस पर बरस पड़ना, झगड़ के जवाब देना सख्ती से, जैसे कोल्ड रवैया इख्तियार करना, ये सब चीजें जफा में आती हैं। उर्दू में भी लफ्ज जफा इस्तेमाल होता है, वफा के ऑपोजिट जफा का लफ्ज इस्तेमाल होता है, लेकिन अरबी में ये लफ्ज खासतौर पर उजड़पन, खुरदरेपन, बदअखलाकी और बदसलूकी के लिए आता है कि दूसरे के साथ अच्छा रवैया इख्तियार ना करना, नरमी से मामला करने की बजाय सख्ती से मामला करना। फरमाया वल बदा मिन अल जफाई, कि फहश गोई जो है, बदतमीजी से बात करना, दूसरों के सर चढ़ के बोलना, दूसरों के साथ तल्ख कलामी करना, ये उजड़पन की अलामत है। और ये बहुत बड़ी हकीकत है, आपने देखा होगा कि सुलझे हुए और समझदार इंसान की गुफ्तगू और कलाम मुख्तलिफ होता है किससे, अनसिविलाइज्ड शख्स से। वो लोग जो आमतौर पर तालीम और सिविलाइजेशन और मैनर्स से दूर होते हैं, तो उनकी गुफ्तगू में भी सख्ती पाई जाती है। मसलन गुफ्तगू की सख्ती क्या होती, कैसे होती, तलखी से बात करना और क्या आता है उसमें, तेज लहजे में बात करना और, जरा से सोचिए, क्योंकि ये बहुत सख्त बात है कि वल जफाउ फिन्नार, उजड़पन और ये खुरदरापन और बदअखलाकी आग में ले जाने वाली, क्योंकि कूड़ा करकट है ना, तो कूड़ा करकट कहां फेंकते हैं आप, जला देते हैं उसको, वर्थलेस है। नामुनासिब अल्फाज का इस्तेमाल जो दूसरों को तकलीफ दें, मसलन ताने देना किसी को, तंज करना और चीख चिल्ला के बोलना, बुड़बुड़ा बुड़बुड़ा के बोलना, ये भी तो दूसरों के लिए तकलीफ का सबब बन जाता है ना। बेइज्जती दूसरे की करना, झल्लाए हुए अंदाज में बात करना, कंधे झटकना, हाथ झटकना, चलते हुए पांव मारना, ये सारी चीजें उजड़पन है। उजड़पन, इबादुर रहमान कौन होते हैं, व इबादुर रहमान الذين يمشون على الارض هونا واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما। और क्या होता है उजड़पन, किसको कहते हैं, आपने कभी नहीं उजड़पन का लफ्ज सुना, जिसमें कोई तहजीब ना हो, तमीज ना हो, जिसमें कोई पोलाइटनेस ना हो, क्रूड जिसको कहते हैं, क्रूड टोन के साथ बात करना। और इसमें आप देखिए कि गुफ्तगू जो होती है ना, वो सिर्फ जबान से नहीं होती, बॉडी लैंग्वेज जो है वो बहुत बड़ा रोल प्ले करती है, एक्सप्रेशन, चाल ढाल, आंखों के तासरात, पेशानी के बल और चेहरे का, क्योंकि इसमें खासतौर पर लफ्ज एराज करना जो है, यानी मुंह मोड़ के बात करना, जिसे कुरान पाक में कहा गया ना, वला तुसअर खद्दक लिन्नास, लोगों से मुंह मोड़ के बात ना करो। उजड़पन जो है ये अनसिविलाइज्ड होना है, लाउड होना, जिसे आमतौर पे हम कहते हैं ना कि लाउड हो गया, झिड़क के डांट के बात करना और बेलिहाजी से बात करना, ये सारी अगर लिस्ट हम लिख लेना और लिख के वहां बोर्ड पे भी लगा दें और हफ्ता भर आते जाते इस पे नजर डालते रहें और अपने आप को, यानी कि एक तरह से आईना बना लें और देखें कि हम कर क्या रहे। बाज़ुकात गुफ्तगू में नामुनासिब अल्फाज का इस्तेमाल, यानी दूसरे को ओए करके बुलाना या दूसरे को हकीर करके मुखातिब करना, कहते कि जैसे हमारे लोग बार्गेनिंग करते हैं, दे स्टार्ट यलिंग, दूसरे के ऊपर चीखना चिल्लाना और फिर बाज़ुकात दूसरे का नकलें उतारना, यानी बाज लोग बात करते हुए दूसरे को चिंगे लगाने लगते हैं, नकलें उतारने लगते हैं, यानी गैर महज़ब होने के जितने भी अमाल हैं वो सब इसमें शामिल।
इससे आप अंदाजा लगाएं कि जन्नत के लिए अल्लाह ताला जिन लोगों को सिलेक्ट करना चाहता है उसकी सिलेक्शन बहुत जबरदस्त है। अंदर बाहर से खंगाल के और पूरी तरह जायजा लेके, जैसे दुनिया में किसी खास पोस्ट पे किसी को रखना हो तो उसके लिए जब इंटरव्यू होता है, टेस्ट वगैरह होते हैं, पूरा एक मेडिकल टेस्ट हो रहा है और इमोशनल और मेंटल और पता नहीं कहां कहां से वो हर लिहाज से, नहीं जितनी बेहतरीन किसी की जॉब हो सकती है या बेहतरीन मकाम या बेहतरीन क्वालिटी किसी की हो सकती है उसके मुताबिक ही उसको खंगाला और परखा जाता है। तो जन्नत के लिए अल्लाह सुभान व तआला बेहतरीन मखलूक का चुनाव करना चाहते हैं जिनको वहां वो इस तरह बसाएं कि खूबसूरत जन्नत में खूबसूरत लोग ही हों। जफा में तीन चीजें आ जाएंगी, अल्फाज, टोन और बॉडी लैंग्वेज। इन्होंने कुछ अपना एक एक्सपीरियंस मुझसे शेयर किया तो मैं चाहती हूँ ये आप सबके साथ भी करें। अस्सलामुअलैकुम। कुछ टाइम पहले जब मैं जॉब के लिए ट्राई कर रही थी तो उसमें वो इंटरव्यू स्किल्स बताते हैं, तो वो ट्रेनिंग देते हैं कि आप इंटरव्यू कैसे दें। उसके लिए वो क्या करते हैं कि एक कमरे में मॉकअप इंटरव्यू करते हैं, उसमें कुछ नहीं होता, सिर्फ एक टेबल और दो चेयर्स होती हैं और जो आपका लीड होता है या वो लेडी थी तो वो ऐसे बैठती हैं जैसे वो इंटरव्यू कर रही हैं और वहाँ पर उनके पीछे कैमरा लगा होता है। तो वो जैसे आप दाखिल होते हैं उस वक्त से सारी चीज़ें वो रिकॉर्ड करते हैं कि आप कैसे अंदर आए, कैसे आप बैठे, आपके फेस के फीचर्स कैसे थे, आपके बैठने का तरीका कैसा था, आप में कॉन्फिडेंस है नहीं है। और फिर जब वो बातें करते हैं तो क्वेश्चंस पूछते हैं सारे और उसके हिसाब से सारी चीज़ आपकी रिकॉर्ड होती है जब तक आप वापस बाहर चले जाते। फिर वो क्या करते हैं कि जब वो सारे क्लास में बाकी स्टूडेंट्स होते हैं तो उनके साथ वो वीडियो डिस्प्ले करते हैं, सब प्लेबैक करते हैं और सारे लोग वो बैठकर देखते हैं और सबको फिर वो चांस देते हैं कि अब आप देखें इसको और बताएं कि अब गलती कहाँ थी, अच्छा क्या था, बेहतर क्या हो सकता है। तो वो सब पॉइंट करते हैं कि अब वो खुद जब देखते हैं तो लगता है कि हम ऐसे कर रहे थे। मैं सोच रही थी कि दुनिया में किसी पोस्ट के लिए सिलेक्शन करते हुए इतने अहतमाम और गलतियों की कैसे कैसे इसलाह और कैसे कैसे हाल हुलिये को और अंदाज को और पोस्चर को और हर चीज को बेहतर बनाने की तरकीबें अल्लाह ताला ने जन्नत के चुनाव के लिए जो हमें लिस्ट दे रखी है और जो चीजें हमसे रिक्वायर्ड हैं वो भी इसी तरह सब रिकॉर्ड हो रही हैं और बता भी दिया, उसवे हसना भी दिखा दिया कि ये है आइडियल, ये है असल नमूना और इसके मुताबिक तुम हो जाओगे तो मेरी उस बेहतरीन जन्नत में दाखिल हो जाना। कमी कोताही तो कोशिश के बावजूद अल्लाह ताला माफ कर देंगे, वरना क्यामत के दिन ये सब रीप्ले होगा जो कुछ हम यहाँ कर रहे हैं। तो इससे पहले कि वहां रीप्ले हो तो क्यों ना हम लोगों की हम पर जो तनकीद है उसको ही सुन लें। जब हम किसी से अखड़पन कर रहे होते हैं तो जवाबी हमें दूसरे के चेहरे से पता चल जाता है ना, ये नहीं चलता। अगर हम में हया होती है तो हम देख के शर्मिंदा होते हैं, हम मान जाते हैं और एहसास करते हैं कि हमें नहीं करना। और अगर हया नहीं होती तो हम कहते जाओ जाओ, तुम कौन हो ये सब बताने वाले मुझे। तो इंसान अपनी गलती को मानता भी नहीं। तो जब तक रियलाइजेशन नहीं होती कि हम गलत हैं या जो हम कर रहे हैं वो खूबसूरत नहीं है तो इंसान बेहतरी की तरफ कोशिश भी नहीं करता। तो ये सब कुछ हमारे अपने ही हक में बेहतर है। अगर हमारी कोई इस तरह वीडियो बना के सबके सामने दिखाने लगे तो कितना मुश्किल काम है, कितना एम्बैरेसिंग होगा। लेकिन हम उस एम्बैरेसिंग हालत में हर वक्त लोगों के सामने होते हैं और हमें परवाह नहीं होती। क्यों? इसलिए कि हया नहीं, हया से परवाह आती है। हया एक अपने ऊपर खुद चेक होता है, अपने अमल पे खुद शर्मिंदगी होती, शर्मिंदगी के बाद एतराफ होता है। तौबा के लिए भी पहली शर्त क्या है? शर्मिंदगी, नदामत, एहसास कि मैंने गलत किया, मुझे ये रवैया नहीं इख्तियार करना चाहिए, मुझे इसको छोड़ना है। तो फरमाया अल्हया मिन अल ईमानी वल ईमान फिल जन्नती। ईमान जन्नत में होगा यानी ईमान वाले जन्नत में होंगे, यानी हया ईमान में से है और जिनके अंदर हया यानी ईमान की ये खसूसियत होगी वो खसूसियत उनको जन्नत में ले जाएगी। वल बदाउ और फोहश गोई, बद तहजीबी और बद अखलाकी, मिन अल जफाई जफा में से है, वल जफा उफिन्नार और जफा आग में है। और अगर इसको जुफा पढ़ें तो इसका माना क्या होगा कि बेहयाई कूड़ा क्रिकेट है, यानी इसकी कोई हैसियत नहीं,
और कूड़ा करकट आग में है, आग में ले जाता है नहीं बल्कि आग में है। अगर लफ्जी तर्जमा देखे ना, वल जफाउ फिन्नार, जफा आग में, यानी वो आग ही के काबिल है। मैं कभी सोचती हूँ कि अल्लाह सुबहान तआला ने ये जो दुनिया बनाई है और इसमें चंद एक चीजें जैसे कलर कॉम्बिनेशन आप देखें, दरख्तों का साइज देखें, पत्तों के रंग देखें, कलर स्कीम्स मुख्तलिफ चीजों की आप देखें, परिंदों के कलर्स देखें, तो इससे पता चलता है कि इन्नल्लाह जमीलुन व युहिब्बुल जमाल, कि अल्लाह ताला खूबसूरत है और खूबसूरती को पसंद करता है। और ये खूबसूरती अगर उसने अपनी इस दुनिया में झलक दिखाई है हमें, नेचर में कितनी खूबसूरती, किसी मौसम में भी देखें, हर मौसम की अपनी खूबसूरती। जब हर तरफ बर्फ पड़ी हुई होती है तो उस बर्फ की अपनी खूबसूरती, जब हर तरफ हरियाली होती है तो उसकी अपनी खूबसूरती, फॉल के सीजन में जो पत्तों के रंग है उनकी अपनी खूबसूरती, ब्राइट डे हो आसमान नीला हो उसकी अपनी एक खूबसूरती, बादल हो हवाएं हो बारिश हो उसकी अपनी एक खूबसूरती। नेचर में हर चीज खूबसूरत है, खा वो जानवर हो, परिंदे हो, मकोड़े हो, हत्ता कि सांपों की जो केचली है ऊपर की जो खाल है, उसके ही कलर्स आप देख लें, उसके ही डिजाइन आप देख लें। यानी जो रब इतना खूबसूरत है और जिसने खूबसूरती इस कदर फैला दी जमीन पर, वहदा इकदा तबहजा, बारौनक और खूबसूरत बागात उगा दिए जिस रब ने, वो रब और उसकी जन्नत किस कदर खूबसूरत होंगे। उसको हासिल करने के लिए खूबसूरत रवैयों, खूबसूरत अखलाक और खूबसूरत मामलात की जरूरत है। तो इसके लिए हमें अपने आप को खुद देखने की जरूरत है और उसके लिए बेहतरीन आईना लोग हैं, लोग क्या सोचते हैं हमारे बारे में। लेकिन हम लोगों को इजाजत नहीं देते किस बात की, कि वो हमें बता सकें, वो हमें कुछ कह सकें। हम पहले ही रोक कर देते हैं, नहीं मेरी कोई बात नहीं, मुझे बताना, मुझे कुछ मत कहना। हम अपने जबान हाल से कह रहे होते हैं और अगर कोई तनकीद कर दे तो इंतहाई बिफर उठते हैं। ये सब चीजें हमारे अपने ही लिए नुकसानदेह हैं। और इसमें आप देखिए, सबसे पहले खुद हमारे बच्चे हमें बताने वाले होते हैं, यानी छोटे बच्चे जितने मासूम होते हैं ना, तो वो छोटी छोटी बातों में एक्सप्लेन कर देते हैं कि हम क्या करते हैं, लेकिन हम उनके साथ क्या करते हैं, चुप करा देते हैं और उनको शुरू से ही इनकरेज नहीं करते कि वो सच बोल सके। सच बोलने पर हम उनकी जुबान बंद करते हैं, लिहाजा वो बड़े होकर सच बोलने के सिवा सब सीख जाते हैं। तो ऐसी सूरत में जहां से जो भी हमें बताने वाला हो, हमें उसके लिए क्या होना चाहिए, शुक्रगुजार होना चाहिए। बच्चों के अलावा फिर हमारी जो फैमिली के करीब तरीन लोग होते हैं वो हमें बताते हैं, मतलब बहन भाई होते हैं, वो खुल खुल के हम पे तबसरे करते हैं या नहीं। यानी बाहर शायद कोई हमें नहीं बताए कि हम क्या करते हैं। माँ अपने बच्चों को बता सकती, बच्चे माँ बाप को बता सकते हैं, बहन भाई एक दूसरे को बता सकते हैं, एक्सटेंडेड फैमिली में आप देखिए और रिश्तेदार आपको फीडबैक दे सकते हैं कि आप क्या कर रहे हैं। लेकिन उन सब के साथ हम क्या करते हैं, सुनते हैं उनकी बात, अहमियत देते हैं? बल्कि जो कहीं रिवायत दर रिवायत भी हम तक कोई बात पहुंच जाए तो दिल में पाल के रख लेते कि अच्छा फलाने मेरे बारे में ये कहा, अब मैं उससे निपटूंगी। बहरहाल खासतौर पर फिर हम बच्चों के साथ क्या मामला करते हैं, इस पर एक पोएम थी जो एक न्यूज लेटर में छपी थी, तो एक बहुत अच्छा आईना है, ये भी जरा देखना चाहिए। Family, I ran into a stranger and he passed by. Oh, excuse me, please, was my reply. He said, please excuse me too. I wasn't watching for you. We were very polite, this stranger and I. We went on our way and we said goodbye. But at home, a different story is told. How we treat our loved ones, young and old. Later that day, cooking the evening meal, my son stood beside me very still. When I turned, I nearly knocked him down. Move out of the way, I said with a frown. He walked away, his little heart broken. I didn't realize how harshly I'd spoken. While I lay awake in bed, God's still small voice came to me and said, While dealing with a stranger, common courtesy you use, but the family you love, you seem to abuse. Go and look on the kitchen floor. You'll find some flowers there by the door. Those are the flowers he brought for you. He picked them himself. Pink, yellow, and blue. He stood very quietly, not to spoil the surprise. You never saw the tears that filled his little eyes.
By this time I felt very small, and now my tears began to fall. I quietly went and knelt by his bed. "Wake up, little one, wake up," I said. "Are these the flowers you picked for me?" He smiled. "I found 'em out by the tree. I picked 'em because they're pretty like you. I knew you'd like 'em, especially the blue." I said, "Son, I'm very sorry for the way I acted today. I shouldn't have yelled at you that way." He said, "Oh, Mom, that's okay. I love you anyway." I said, "Son, I love you too. And I do like the flowers, especially the blue." It's a beautiful picture of our behavior. कि अगर हम बाहर किसी से जरा सा भी कोई टच कर जाएं या कोई हमसे थोड़ी सी भी गलती है तो हम कई दफा सॉरी बोलेंगे, एक्सक्यूज मी बोलेंगे, लेकिन घर में अगर बच्चा रास्ते में आ जाए तो एकदम उस पर चिल्ला पड़ेंगे कि तुम यहाँ खड़े क्यों हुए थे जो मुझे टक्कर लगी। यही तो टेस्ट है हमारा। यहाँ अगर हम पास हो जाए तो पास है, लेकिन कुछ भी नामुमकिन नहीं, सब हो सकता है अगर हम आईना देख लें, तहैया कर लें कि नहीं, मुझे यहाँ भी वही करना है जो मैं दूसरी जगह कर रही। कहती हैं कि हम छोटे थे तो हमारी मदर कहा करती थी कि सुत्ते पुतनु चुमया थी की चुमया, यानी जब बच्चा सो रहा हो तो उस वक्त आप लाड कर रहे हैं उससे, तो ये तो कुछ नहीं। बात यह है कि जब वो तंग कर रहा है और उस वक्त हौसला दिखाया जाए और उसके एतमाद को बहाल किया जाए, क्योंकि वो तो बहरहाल बच्चा है, उससे तो गलतियां होंगी। और इस तरह हम कितना ही बच्चों का कॉन्फिडेंस और उनका एतमाद जो है वो खत्म करके रख देते हैं। जहां हंसना नहीं चाहिए वहां उनके ऊपर हम हंसना शुरू कर देते हैं और वो हैरान परेशान देखते हैं कि हमने किया क्या। बाज़ात मासूम हरकतें ऐसी होती हैं ना, जहां हमें उनको डांटना नहीं चाहिए वहां डांट देते हैं। और इस तरह हम जनरेशन आफ्टर जनरेशन यानी कि बच्चों के साथ भी जुल्म करते हैं। अब आप देखिए हजरत अनस की जो हमने मिसाल आज पढ़ी, वो क्या कहते हैं कि मैं 10 साल आपकी खिदमत में रहा, किसी बात पर आपने मुझे डांटा नहीं और किसी बात पर आपने ये नहीं कहा कि ये तुमने क्यों नहीं किया। अब आप देखिए कि एक बच्चा 10 साल की उम्र में, हमारे बच्चे सुबह फजर की नमाज पढ़ने कहाँ जाएंगे, वो 10 साल की उम्र में फजर से पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचते, को मामूली बात नहीं है। और एक बच्चा अगर इतनी कुर्बानी करके आ रहा है तो क्यों आ रहा है, आखिर उसको मोहब्बत मिलती तो आ रहा है ना। अन सालिम इब्ने अब्दुल्लाह अन अबीही अन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर अला रजुल मिन अल अंसारी व हुवा यईज़ु अखाहु फिल हयाई فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم دعه فإن الحياء من الإيمان رواه البخاري كتاب الإيمان। سيدنا سالم بن عبد الله अपने वालिद से रिवायत करते हैं कि एक दफा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अंसारी शख्स के पास से गुजरे, इस हाल में कि वो अपने भाई को हया के बारे में वाज कर रहे थे। आपने उस अंसारी से फरमाया कि इसको इसके हाल पर रहने दो, क्योंकि हया भी ईमान ही का एक हिस्सा है। सालिम बिन अब्दुल्ला अपने वालिद से रिवायत करते हैं अन्ना रसूल अल्लाह ही के बेशक रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्रा आला रजुलिन गुजरे एक शख्स के पास से, यानी रास्ते में कोई शख्स दूसरे से बात कर रहा था तो आप उसके पास से गुजरे। मिनल अंसारी वो जो अंसार में से था, वह हुआ और वो या एजो नसीहत कर रहा था अखाहु अपने भाई को फिल हयाए हया के मामले में, और नसीहत क्या कर रहा था कि हया करने की जरूरत नहीं और डरने की जरूरत नहीं और शर्माने की जरूरत नहीं, जो तुम्हारे दिल में आए कह दो, यानी इस किस्म के उसको मशवरे दे रहा था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, फकाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाहू, आपने फरमाया ऐसी नसीहत मत करो, छोड़ दो इसको, यानी अल्लाह ने उसका जो मिजाज बनाया है उस पर उसको रहने दो। फइन्नल हया अमिनल ईमान, क्योंकि हया ईमान में से है, यानी अगर ये बद अखलाकी से बद कलामी से और चीख चिल्ला के बात नहीं करता तो इसमें कोई खराबी नहीं। क्योंकि आप देखिए कि दौरे जाहिलियत में अरब जो थे बहुत अक्खड़ थे और अक्खड़पन को वो अपनी खूबी समझते थे, और खासतौर पर आप देखिए कि जो बद्दू लोग थे देहाती उजड़, वो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में आते तो बसा औकात आपने पढ़ी हैं ऐसी रिवायात कि जिनमें अंदाज कलाम में एक खुरदरापन था, जब आते और आपके दरवाजों पे नॉक करते या जोर जोर से आवाजें लगाते, लेकिन ऐसे मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रवैया हमेशा बा अखलाक ही रहा। यहां पर आप देखिए कि आपने उसको नहीं कुछ कहा कि जो शर्मीला था, बल्कि उसको मना किया जो शर्म दूर करने के लिए या शर्म से
काम न लेने के लिए कह रहा था अपने भाई को। इसमें जैसे कि मैंने वो हदीस बयान की थी ना तिर्मिजी की कि अल हया वल आयु, हया और आई, आई कहते हैं गुफ्तगू में आजजी, कलाम से आजिज होना। बाज लोग कहते हैं कि हम बहुत बोल्ड हैं, हम हर एक को हर चीज सुना सकते हैं, हर एक को हर कुछ कह सकते हैं, ये कोई खूबी नहीं कि हम हर एक की बेइज्जती करने के काबिल हैं, ये कोई भली बात नहीं। तो यहां पर जो गुफ्तगू हो रही है उसमें भी ये कि वो उसको कह रहा था कि ऐसा शर्माने की जरूरत नहीं, कहा नहीं, ये शर्माना ईमान में से है। यानी इसमें कोई खूबी और भलाई नहीं कि आप सख्त बातें करके दूसरे की बेइज्जती करके उसका दिल तोड़े। तो ये जो आई का लफ्ज है ना ये बहुत अहम है। आई का लफ्ज माना होता है थकना, आजिज होना, यानी बहुत ज्यादा बोल्ड ना होना, बहुत ज्यादा ना बोल सकना, यानी बोलने में विधहोल्ड करना, बोलते हुए शर्मा जाना। तो बहरहाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि उसको उसके हाल पर रहने दो। अना बिस सवारी अल अदवी قال سمعت عمران بن حسين قال قال النبي صلى الله عليه وسلم الحياء لا يأتي إلا بخير। ابي سوار الادوي سے روایت ہے کہ انہوں نے سیدنا عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ سے سنا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حیا ہمیشہ بھلائی ہی لاتی ہے۔ ابو سوار الادوی سے کیا روایت ہے؟ انہوں نے ایک اور صحابی سے یہ روایت سنی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ الحیاء لا یاتی، حیاء نہیں لاتی، الا بخیر، مگر خیر ہی، یعنی جھجکنا، شرمانا، اس میں کوئی برائی نہیں ہے اور اس سے کوئی نقصان نہیں ہوگا بلکہ اس سے بہتری ہی ہوگی۔ الحیاء لا یاتی الا بخیر، بولے الحیاء لا یاتی الا بخیر، الحیاء لا یاتی الا بخیر، الحیاء لا یأتی الا بخیر۔ آج کے موضوع سے متعلق ہوم ورک کیا ہوگا؟ اکھڑ پن میں جو بھی باتیں آتی ہیں ان کی لسٹ بنانا ہے اور ان کو اپنے اندر دیکھنا کہ کہیں ہمارے اندر تو نہیں ہے اس میں سے کچھ۔ اکھڑ پن، اجڑ پن اور بد اخلاقی، یعنی یہ تینوں ملی جلی چیزیں ہیں نا، جفا، ان تمام چیزوں کی لسٹ تیار کرنا جو جفا میں آتی ہیں یا جفا میں شمار ہوتی ہیں یا اکھڑ پن میں شمار ہوتی، بد تہذیبی اور بدتمیزی میں شمار ہوتی۔ اور اس میں تینوں چیزیں، الفاظ، لہجہ اور باڈی لینگویج۔ اور پھر وہ لسٹ بنا کر، یعنی آپ ایسا بھی کر سکتے ہیں نا کہ کہیں بھی ایک کاغذ چپکا لیں، گھر میں کوئی سٹکی نوٹ لگا لیں، اور پھر جہاں کوئی چیز اپنے میں دیکھیں، کسی میں دیکھیں تو فوراً وہاں لکھ لیں اور پھر اس کی روشنی میں اپنا جائزہ لیتے رہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔